इंडिया बनाम साउथ अफ्रीका टी20 सीरीज का 5वां मैच यानी अंतिम मैच दिन रविवार को खेला गया। साउथ अफ्रीका के कप्तान टेम बमूमा चोटिल होने के कारण साउथ अफ्रीका की कप्तानी केशव महाराज को सौंपी गई। साउथ अफ्रीका ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया। इंडिया के सलामी तरफ से बल्लेबाजी करने आए ईशान किशन ऋतुराज गायकवाड़ ने 3.3 ओवर खेलकर 28 रन बनाकर टीम इंडिया ने 2 विकेट गंवाई। बारिश होने के कारण मैच को बीच में ही रोकना पड़ा। पंत के सपनों को किया चकनाचूर। घरेलू मैदान पर साउथ अफ्रीका के खिलाफ जीतना चाहते थे पहला टी20 सीरीज। बारिश की वजह से 5वां टी20 सीरीज रद्द हुई। 2-2 से बराबर पर रही सीरीज। क्रिकेट की हर कोई न्यूज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबाना न भूलें।